اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا کیس شامل ہے، فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہیں اس کے اوپر بات کریں گے، پھر یوسف ٹھیلے والا کیوں کر ملوث کر رہا ہے وزیر اعلیٰ سندھ کو اپنے قتلوں اور دیگر جرائم کے اندر، اور اس کے علاوہ ہم بات کریں گے پاکستان تحریک کے انصاف کی، جس کے ایک رکن صوبائی اسمبلی نے یہ درخواست دے دی ہے کہ جیلوں کے اندر جتنے بھی بیمار قیدی ہیں سب کی رہائی کا پروانہ جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ جرائم کی کہانیاں کچھ اور بھی پروگرام کے اندر شامل ہیں اور انہیں ہم ڈسکس کرتے رہیں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ آج پروگرام کے اندر ہمارے ساتھ رمشا رمضان چودھری شامل ہیں، ماہر قانون ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتی رہیں گی۔ لیے چلتے ہیں آپ کو اسلام آباد جہاں پر الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ فورن فنڈنگ کیس پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو دائر کیا گیا تھا اس کی روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہیئرنگ کی جائے گی۔ ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے رپورٹر آصف شاہ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ یہ 4 سال پرانا کیس یکدم کس طرح اسٹیٹس کے اوپر آ گیا کہ روزانہ ہیئرنگ کی جائے۔ جی آصف شاہ جی، رائے صاحب، جو مولانا فضل الرحمان نے دھرنا دیا تھا 13 روز اسلام آباد میں بیٹھے رہے تھے، پھر انہوں نے سڑکیں بھی بلاک کی تھیں، تو اس کے رزلٹ اب سامنے آنا شروع ہو گیا، کیونکہ رہبر کمیٹی نے جو دھرنے شہروں میں دینے لگے تھے اور اس کو بند کیا، اس کے ساتھ ہی جو تھا انہوں نے الیکشن کمیشن سے رجوع کیا تھا اور ان کو کہا تھا کہ جو پی ٹی آئی کی فارن فنڈنگ کیس ہے جس میں کہ 18 ایسے اکاؤنٹس ہیں جس پر کہ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف سے جواب مانگ رکھا ہے، 5 سال ہو گئے ہیں جواب نہیں آیا، تو اس پہ اگر روزانہ کی بنیاد پر جو ہے ہیئرنگ ہونی چاہیے، تو اس پر جو اس وقت الیکشن کمیشن کے 2 ہی رکن رہ گئے ہیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے، ان دونوں نے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ 26 نومبر سے پی ٹی آئی پارٹی فنڈنگ کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی۔ اہم بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ہائی کورٹ سے رجوع کر رکھا ہے اور اس پر سٹے بھی مانگا ہوا ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے جو ہے ابھی اپنا فیصلہ سنایا ہے دو ممبران نے کہ 26 نومبر سے روزانہ کی بنیاد پر اس کی سماعت ہوگی، اور یہ بھی کہنا ہے کہ اس معاملے کو جلد از جلد نپٹایا جائے گا۔ تو ابھی جو آصف شاہ، اپوزیشن بڑے اعتراضات کر رہی ہے، اپوزیشن کہتی ہے کہ عمران خان خود کہا کرتے تھے کہ اپوزیشن کے لوگ سٹے کے پیچھے چھپ جاتے ہیں، خواجہ سعد رفیق کے حوالے سے ان کے الزامات تھے، میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے، اب خود یہ کیوں کر سٹے کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں، کیوں کر یہ فیس نہیں کر رہے، کیوں کر یہ تلاشی نہیں دیتے اپنے 23 اکاؤنٹس کی؟ رائے صاحب دیکھیں، ابھی جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ ماضی میں پی ٹی آئی کہتی رہی ہے، لیکن پھر اسی پہ ایک یو ٹرن لیا، اور یو ٹرن جو ایک بڑی مشہور اصطلاح بن چکی ہے۔ تو اسی طرح اب یہ جو الیکشن کمیشن کے پاس کیس ہے، یہ بھی جو ہے تقریباً 5 سال پرانا ہو گیا ہے، اور ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ پی ٹی آئی نہ صرف جو ہے وہ سٹے کے پیچھے چھپ رہی ہے، بلکہ اس کا ایک جو اور چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے 2 ممبران جو ہیں وہ تو پہلے ہی نہیں ہیں سندھ اور بلوچستان والے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیف الیکشن کمیشن ہے ان کی بھی مدت ملازمت جو ہے وہ عنقریب پوری ہو جائے گی، تو پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ غیر فعال ہو جائے گا۔ غیر فعال ہوتے ہی پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ پیدا ہوگا کہ آئندہ الیکشن کون کرائے گا، اور ان کے ممبران کی تعیناتی کیسے ہوگی، چیف الیکشن کمیشنر کی تعیناتی کیسے ہوگی، کیونکہ اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اور دونوں ہی جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو جب الیکشن کمیشن ہی غیر فعال ہو جائے گا تو پھر یہ پارٹی فنڈنگ کیس کدھر جائے گا اور دیگر چیزیں کدھر جائیں گی، جیسا کہ انہوں نے سٹے کے لیے بھی درخواست دے رکھی ہائی کورٹ میں، اگر ان کو سٹے مل جاتا ہے اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ نامکمل رہتا ہے، چیف الیکشن کمیشن ریٹائر ہو جاتے ہیں، باقی 2 ممبران جو ہیں ان کی تقرری نہیں ہو رہی، تو الیکشن کمیشن جب پورا نہیں ہوگا جی تو پھر ان کو بہت ساری جگہ مل جائیں گی۔ جی بہت بہت شکریہ آصف شاہ آپ کا۔ مصرع تو کچھ اور ہے، لیکن اسے تھوڑا سا یو ٹرن اگر اس مصرع کو دیا جائے تو کچھ یوں بنتا ہے، ہائے اس زود پشیما کا یو ٹرن لینا۔ اینی ہاؤ، اینی ویز، معاملات کچھ ایسے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی تقرری کے حوالے سے بھی بہت سارے اختلافات موجود تھے، صدر نے آرڈیننس جاری کر دیا تھا الیکشن کمیشن کے حوالے سے، انہوں نے 2 نام دے دیے تھے، لیکن آئین کے تحت یہ صورتحال کچھ اور ہے۔ اپوزیشن اور حکومت مل کر الیکشن کمیشن کا تقرر کرتے ہیں، ان کے اراکین کی تعداد کے حوالے سے اور ان کے ناموں کے حوالے سے یہ پروگیٹیو ہے اپوزیشن اور حکومت کا مل کر کہ وہ اس معاملے کو طے کرتے ہیں۔ اگر یہ معاملہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان طے نہ ہو پائے تو پھر قائمہ کمیٹیوں کے پاس جاتا ہے، اور پھر اسی طرح یہ پروسیس عدالتوں کے پاس جا کر وائنڈ اپ ہوتا ہے، لیکن توقع یہ کی جا رہی ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو سمجھوتے کی ایک فضا نظر آ رہی ہے، جو نظر آ رہا ہے کہ شاید معاملات کسی حد تک سیٹل ڈاؤن ہو چکے ہیں، اور پھر وہ آرڈیننس بھی واپس لے لیے گئے تھے، تقریباً 15 سے 17
ऑर्डिनेंस थे जो सदर ने वापस ले लिए थे और प्रॉपर कानून साजी के लिए असेंबली के अंदर पेश किए जाते थे। सो उम्मीद ये की जाती है कि अब दोबारा इस हवाले से अपोजिशन और हुकूमत एक पेज पर होंगे और इलेक्शन कमीशन के अराकीन का तकरर हो सकेगा। आज एहसन इकबाल ने भी इस हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने काफी ज्यादा इल्जाम लगाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर। उनका कहना यह था कि आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब खुद क्यों छुप रही है, क्या कहना था एहसन इकबाल का सुन लीजिए। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि कल हुकूमत की मुशीर ने अपोजिशन पे इल्जाम लगाया कि हम इलेक्शन कमीशन पे किसी तरह असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। हम तो सिर्फ ये मुतालबा कर रहे हैं कि वो मामला जो 5 साल से जेरे गौर है उसका फैसला किया जाए। हकूमत एक मेथड के जरिए, हकूमत एक हिकमत अमली के जरिए, तहरीक इंसाफ एक सोची समझी साजिश के जरिए इलेक्शन कमीशन को आजादाना काम करने से रोकती रही है। जी निमशा, आपने सुना कि एक तवील तातुल रहा इस केस के हवाले से और अपोजिशन ये कहती रही कि अपोजिशन का ये इल्ज़ाम रहा कि इमरान खान और हुकूमत जो है वो छुपते रहे हैं स्टे ऑर्डर्स के पीछे और अब मैनिपुलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन को। डू यू थिंक कि इलेक्शन कमीशन जो है वो इस तरह असर के अंदर आ सकता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का रोल भी एक अदालत का रोल है। इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट बॉडी है। अगर जो अपोजिशन बात कर रही है कि इमरान खान साहब को अपने ये सारे अकाउंट्स दिखाने चाहिए कि उनकी फॉरेन फंडिंग कहाँ से आ रही है, वो बात तो ठीक कर रहे हैं। अब वो डिले कर रहे हैं, वो जो भी प्रोसेस है उनको कोर्ट में ईसीपी के सामने जाना चाहिए, उनको वहाँ जाके उनकी बात मानकर उनको अपने सारी चीज़ें दिखानी चाहिए। मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा था कि अगर आपको छुपा नहीं रहे तो आप हमें दिखा दें क्या है, और वही अब सारी अपोजिशन बार बार इंसिस्ट कर रही है इमरान खान को एक तरह से कि इफ यू आर नॉट हाइडिंग एनीथिंग देन शो अस। तो रिमशा, कोई कानून ऐसा है जो ये बता सके कि इतने दिनों के अंदर आपने केस का फैसला करना है? 5 साल इस सारे मामले को हो चुके हैं। ऑपोजिशन के अंदर थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब ये केस फाइल किया गया, आज वो हुकूमत के अंदर हैं और कुछ लोग ये कहते हैं कि शायद इनका टेन्योर 1.5 साल बाद ही खत्म होने वाला है। ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है या ऊपर वाला बेहतर जानता है। देखिए 3 इयर्स 4 इयर्स हो गए हैं इस बात को, उनका केस पेंडिंग चल रहा है, वो गवर्नमेंट में आ गए हैं अब। और अब ये है कि हमारे लॉ के अंदर ये एक मैगजीम यूज़ होता है कि डिले डिफीट्स जस्टिस, आप जितना डिले करेंगे उतना जस्टिस कम होगा। यानी कि इंसाफ में ताखीर नाइंसाफी के मुताबिक है। अब नाइंसाफी यहाँ पे इमरान खान साहब की पार्टी के साथ तो नहीं हो रही, लोगों के साथ ही हो रही है। मतलब कि अब एक पूरी कौम ही एक्सपेक्ट कर रही है कि आप हमें शो करिए। वो एक पार्टी है, अगर वो कुछ उनका मसला चल रहा है अंदर, इफ समथिंग इज लाइक वो फ्रॉड है या समथिंग लाइक दैट, और अगर नहीं है फिर भी इवन नहीं है, अगर पार्टी ज्यादा डिले करेगी या कुछ करेगी तो उनपे बैन लग सकता है, उनपे फाइन लग सकता है, उनको एक सैंक्शन फेस करनी पड़ेगी। सो व्हाई डिले इट, आप चले जाएं ईसीपी के पास और उनकी बात मान लें। इमरान खान साहब, अगर आप ये समझते हैं कि आपकी पार्टी ने या आपने कोई घपले नहीं किए, आपने गैर कानूनी तौर के ऊपर फंड्स इकट्ठे नहीं किए, जैसा कि अपोजिशन का इल्जाम है कि आपने पाकिस्तान दुश्मन ममालिक से भी फंडिंग ली है, अगर ऐसा नहीं है तो आपको अपने एसेट्स शो करने में, आपको अपने बैंक अकाउंट्स की तफसीलात देने में कबाहत क्या है? क्यों कर आप इन स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुप रहे हैं? आपका दामन साफ है तो आप बबांगे धोल कहिए, आप तो वैसे भी मैदान के आदमी हैं, मैदान का आदमी इस तरह स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुपता अच्छा नहीं लगता। और फिर अगर आप ये सब कुछ नहीं करेंगे, आप स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुपते रहेंगे, तो फिर ऑपोजिशन के बयानात में, ऑपोजिशन के इल्जामात में एक वजन नजर आएगा और लोग उनकी बात के ऊपर यकीन करेंगे, क्योंकि आप तो फिर स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुप रहे हैं। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी यूसुफ ठेले वाला की कहानी है। यूसुफ ठेले वाला के ऊपर दर्जनों कत्ल के मुकदमात हैं, 30 से ज्यादा कत्ल वो कहता है कि मैंने अपने हाथ से किए हैं। लेकिन इसके साथ साथ इसमें जो अहम चीज है वो कि यूसुफ ठेले वाला मुख्तलिफ सियासी जमातों और अहम अकाबरीन सियासत को अपने जुर्म में बराबर का शरीक करार दे रहा है। मामला क्या है, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर राजा इमरान मौजूद हैं कराची से, उनसे जान लेते हैं। जी राजा इमरान, क्या कहना है इन सियासी रहनुमाओं का और क्या कहा था यूसुफ ठेले वाला ने? जी बिल्कुल, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी आज से दो रोज कबल जो है, प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें दावा किया गया ईस्ट पुलिस की जानिब से कि एक टारगेट किलर पकड़ा गया जो कि
96 कत्ल जो कर चुका है और उसका ताल्लुक एनकेएम लंदन से बताया गया था। उसके बाद इंटरोगेशन के दौरान एक वीडियो वायरल हुई जिसमें उन्होंने वजीर आला सिंह से अपने ताल्लुकात बताए और उसमें उसके बाद जो है हलचल मची एक, और जिसके बाद फिर वजीर आला सिंह की जानब से भी स्टेटमेंट सामने आ गया और आईजी सिंह की जानब से भी जो है एक्शन देखने में आया। और आईजी सिंह की जानब से दोनों अफसरान जो है एसएचओ सोल्जर बाजार और इसके अलावा जो इंचार्ज है इस वक्त इंचार्ज बनाए गए हैं स्ट्रीट क्राइम के हवाले से उन दोनों को मुअत्तल करके इंक्वायरी का हुक्म दिया गया। क्योंकि ये राजा इमरान यहाँ पर रुकिए जरा, मुझे ये बताइए कि मुअत्तली के अहकामात क्यों कर जारी किए गए, क्या इल्जाम लगाया गया? जाहिर है जब मुअत्तली का नोटिफिकेशन आता है तो उसके अंदर चार्जेस भी लिखे होते हैं। इन दो पुलिस अफसरान को जो मुअत्तल किया गया है, इन पर चार्जेस इल्जाम क्या लगे हैं? देखिए जो यूसुफ जो ठेले वाला है, इस हवाले से क्योंकि 2017 में भी इसकी गिरफ्तारी हुई थी और उसके बाद क्योंकि ये जो वीडियो वायरल हुई है और इसमें 96 कत्ल के जो मामला बताए गए और इसको बढ़ चढ़ के बताया गया और इस हवाले से जो FIR जो है वो हमारे जराये कह रहे हैं कि अभी तक जो है इस पुलिस जो है इतनी FIR जितनी बताई गई है वो सामने नहीं आई। और बिलखसूस मुअत्तली का जो मामला है तो उस हवाले से क्योंकि एक वीडियो वायरल हुई थी वजीर आला सिंह मुराद अली शाह से ताल्लुकात बताए गए थे यूसुफ ठेले वाले के और उसने अपनी वीडियो में ये कहा कि वो वहाँ पे काम करता था, इस हवाले से फिर नोटिस किया गया वजीर आला सिंह की जानब से। इस बात की तरदीद की गई कि वो ऐसे शख्स से उनकी मुलाकात या वो जानते नहीं है, जिसके बाद आईजी सिंह ने जो है दोनों अफसरान को मुअत्तल किया। और इस हवाले से राय का ये भी कहना है कि SSP इस जो है असर में असर उनको भी शायद इंक्वायरी के लिए उनके खिलाफ ही जो है इंक्वायरी पुटअप की जा रही है। राजा इमरान ने ये गाड़ी का क्या मामला था? अब मुराद अली शाह किसी गाड़ी का जिक्र कर रहे थे, जाली नंबर वाली गाड़ी इनकी रिहायशगाह के बाहर या इनके ऑफिस के बाहर से पकड़ी गई, वो मामला क्या है? क्या उस हवाले से कुछ क्लैरिटी आई है? सर गाड़ी के हवाले से क्योंकि एक कल वीडियो वायरल हुई थी जिसमें गवर्नर सिंध के हवाले से जो है उनके इस्तेमाल में एक गाड़ी आई थी जिस हवाले से कहा गया था कि ये गाड़ी जो है जाली नंबर प्लेट पे जो गाड़ी चल रही है। इस हवाले से अगर बात की जाए गवर्नर सिंह जो है इमरान इस्माइल तो उस हवाले से PTI का मौका जरूर सामने आया था कि ये गाड़ी इससे पहले भी इशरतुल आबाद साहब जब गवर्नर थे उस वक्त भी ये मालकियत जो है गवर्नर हाउस की थी और आज भी उनकी मालकियत है। जबकि इस हवाले से जो है हुकूमत की जानब से जो है वो पीपल्स पार्टी की जानब से ये कहा गया था कि इस जाली के जो है ये गाड़ी जो है इसके जाली डॉक्यूमेंट्स हैं और ये गाड़ी जो है वो नॉन कस्टम गाड़ी है जो कि जाली डॉक्यूमेंट्स जिसके बना के जो है वो यूज की जा रही है और ये गवर्नर सिंह के जो फैमिली है वो उनके जरिए इस्तेमाल थी ये गाड़ी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका राजा इमरान। अजीब तमाशा है इस मुल्क के अंदर कि ये कहा जाता है कि गवर्नर हाउस की मलकियत जो गाड़ी है वो जाली नंबर प्लेट के ऊपर चल रही है, क्योंकि ये कस्टम पेड गाड़ी नहीं है, इसे स्मगल किया गया है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये साबका अदवार से अब तक गवर्नर हाउस की मलकियत है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकफ ये है कि ये गाड़ी इमरान इस्माइल के ही इस्तेमाल में है, इससे कबल इस्तेमाल नहीं हुई। एने हो चलते हैं हम रिमशा रमजान चौधरी की जानिब। वीडियो वायरल किया गया, सबसे पहली बात तो ये कि पुलिस की कस्टडी के अंदर कोई वीडियो वायरल कैसे किया जा सकता है? इससे कबल भी हसास अदारों की कस्टडी के अंदर लोगों की वीडियो वायरल होती रही, नोटिसेज होते रहे, कुछ नहीं बिगड़ा किसी का, कानून हरकत के अंदर नहीं आया। आखिर ये जुर्म कौन सा है? अगर ये जुर्म है तो इसकी सजा क्यों नहीं है, और अगर सजा नहीं है तो फिर मुअत्तली की नोटिसेज क्यों है? देखिए पुलिस इन्वॉल्व होगी फिर, या तो वीडियो लीक हुई है या कुछ हुआ है, तो ऑब्वियसली अंदर से पुलिस स्टेशन के अंदर से तो इस तरह वीडियोज़ नहीं आ सकती, पहली बात। नंबर टू, अगर आप कोई किसी को फ्रेम करते हो, आप किसी पर इल्ज़ामात लगाते हो जिस तरह से इस बंदे ने लगाए हैं, पुलिस के सामने बयान जो है उसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है अनटिल एंड अनलेस आप कोर्ट में जाकर बयान दें और कोर्ट आपका बयान लिखे सिर्फ उसकी 164 CRPC उसके बयान के। ये आपके लीगल एक हमारे पास एक रूल सेट है कि आप उसको फॉलो करेंगे तो कोर्ट के अंदर जो आप बोलेंगे आपका वो माना जाएगा, लेकिन उसके अंदर भी कंडीशंस हैं। कंडीशन ये है कि एक अप्रूवर है, ठीक है, बंदा अब एक बात कह रहा है, किसी को फ्रेम कर रहा है, वो ऐसा नहीं कर सकता, उसके लिए भी उसको एविडेंस लानी पड़ेगी, एविडेंस वो खुद तो ला नहीं सकता, तो उसके लिए एक इन्वेस्टिगेशन सेटअप किया जाएगा, वो इन्वेस्टिगेशन के थ्रू फिर एविडेंस कलेक्ट होगी, तो फिर देखा जाएगा कि जिस बंदे का नाम या जिसको अपने साथ वो लिंक कर रहा है इन द क्राइम, वो बंदा हैज दैट पर्सन डन समथिंग रॉन्ग और नॉट।
तो ये एक पूरा प्रोसीजर है और ये पुलिस स्टेशन के अंदर नहीं हो सकता, ये पुलिस कैन नॉट टेक चार्ज ऑफ इट, कोर्ट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, कोर्ट के अंदर होगा, कोर्ट के अंदर बयान होगा तो फिर सब कुछ वो एक्सेप्टेबल और है। फिर कोर्ट उस बयान की रोशनी के अंदर इन्वेस्टिगेशन का हुक्म देगी। खाली टेलीविजन के ऊपर बैठ कर और मोबाइल कैमरों के सामने बैठकर टेंट हैंग करने के साथ कुछ नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ पोलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग कंसिडर की जाएगी। 164 का बयान ही अहम है। सो अगर कोई शख्स ये समझता है कि यूसुफ ठेले वाला के बयान के अंदर कोई सदाकत है तो फिर 164 का बयान करवाइए। मुराद अली शाह ने इन तमाम इल्जामात का जवाब कैसे दिया, सुन लीजिए। मैं जानता भी नहीं हूं, नाम भी नहीं जानता हूं और मैं कभी मिला नहीं हूं, ये बिल्कुल क्लियर कर दूं। सेकंडली जहां मैंने पता किया और मैंने बिल्कुल आईजी को, एडिशनल आईजी को बुलाया था 2017 में, जिसकी वो बात कर रहे हैं उस वक्त वो पाकिस्तान रेंजर्स की कस्टडी में था, पुलिस की कस्टडी में नहीं था। किसकी एक्सेस उस दहशतगर्द तक पहुंची थी और किस तरीके से उससे ये बयान रिकॉर्ड कराया गया और इसके पीछे कुछ है तो इंशाल्लाह बेनकाब हो जाएगा। स्टोरी जिसने तैयार की उसकी उसकी तह तक मैं पहुंच जाऊंगा, पहुंच गया हूं। इसकी आगे बहुत दूर तक जाते हैं आपको पता, मुझे किसी यहां से वीडियो भी भेजी गई कि ये देखें आपके चीफ मिनिस्टर हाउस के सामने से एक गाड़ी जा रही है और ये गाड़ी पे नंबर फलाना लगा हुआ है और मुझे उन्होंने वो एक भेजा भी कि ये एक्चुअली ये गाड़ी किसी और नंबर की। पता चला कि ये गवर्नर हाउस की गाड़ी है। मुझे ये पता चला गवर्नर साहब थोड़े से इस चीज़ पे वो भी हुए कि ये FIR कैसे दर्ज होगी। FIR पुलिस का काम है, गलत काम पे दर्ज करना। मैंने गवर्नर साहब से पहले भी रिक्वेस्ट की थी, अभी फिर करूँगा कि प्रॉपर गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन सभी करवा। जी आपने सुना, मुराद अली शाह का कहना यह है कि वो इस शख्स से कभी मिले नहीं, इस शख्स को जानते नहीं। और जैसे कि हमारी माहिर कानून ने यह बताया कि यूसुफ ठेले वाला के हालिया बयान की कोई अहमियत नहीं है कानून की नज़र में, इस जस्ट गार्बेज, इसके अलावा कुछ नहीं है क्योंकि अदालत के रूबरू बयान दिया गया ही कानूनी तस्वर किया जाएगा, बसूरत दीगर उसकी कोई वैल्यू नहीं है। वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिन्होंने नवाज शरीफ केस को बुनियाद बनाया है और सदर मुमलिकत से दरखास्त की है कि जेलों के अंदर जितने भी बीमार कैदी हैं उन सब की रिहाई का परवाना जारी किया जाए। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। जो स्टोरी अब हम करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक अगरचे वज़ीर-ए-आज़म के 3-4 रोज पहले के बयान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के गुज़श्ता रोज के बयान के साथ नहीं है, लेकिन मेरी गुजारिश आपसे ये होगी कि इस स्टोरी को उन दोनों बयानात के तनाजुर के अंदर देखा जाए। अगर आप उस बयान के तनाजुर के अंदर देखेंगे इस स्टोरी को तो बहुत सारी चीजें आपके ऊपर आश्कार होंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वैसे तो यू टर्न लेने की आदि है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक कानून, एक इंसाफ होना चाहिए, अमीर और गरीब का पाकिस्तान नहीं होना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने यह खुद कहा कि उन्हें रहम आ गया और रहम की वजह से उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाजत दे दी क्योंकि वो बीमार थे। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी इस बात की तायद की कि बैरून मुल्क जाने की इजाजत नवाज शरीफ को इमरान खान ने दी थी। अब आज की कहानी यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रुकन सूबाई असेंबली अरसलान ताज ने सदर मुमलिकत को दरख्वास्त की है जिसके अंदर यह कहा गया है कि जेलों के अंदर जितने भी बीमार कैदी हैं उनके ऊपर रहम खाया जाए, उन पर तरस किया जाए जैसे कि तर्स किया गया है नवाज शरीफ के ऊपर और इनकी रिहाई का परवाना जारी किया जाए। मजीद तफसीलात क्या हैं इस खत के अंदर जान लेते हैं अपने रिपोर्टर राजा इमरान से। जी राजा इमरान। जी बिल्कुल, नवाज शरीफ के मुल्क से बाहर जाने के बाद जो है एक बहस जो है वो सोशल मीडिया पे भी और मीडिया पे भी थी। उसके बाद जो है तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है तहरीक इंसाफ के रुकन है सिंध असेंबली के अरसलान ताज, उनकी जानिब से एक खत लिखा गया है सदर पाकिस्तान को, जिसमें उन्होंने ये मौकफ अख्तियार किया है कि नवाज शरीफ को जिस तरीके से सबका वजीर आजम नवाज शरीफ को जिस तरह से सहूलत दी गई और उन्हें बैरून मुल्क भेजा गया क्योंकि उन पर वो मुजरम भी थे, सजा याफ्ता थे, तो इसी हवाले से उनका खत में जो मतन था उसमें ये था कि सिंध में और पूरे पाकिस्तान में जो 10,000 से जायद कैदी इस वक्त बीमार हैं और उनकी उनकी तबीयत भी ऐसी है जैसे कि नवाज शरीफ की तबीयत खराब थी, उनको भी इलाज की जरूरत है और ऐसे कैदियों के लिए वो जहाँ वो उनकी जो बीमारी है वो जानलेवा भी साबित हो सकती है, तो उन तमाम कैदियों को भी जो है इजाजत दी जाए कि वो अपना इलाज करवा सकें। और इस हवाले से उन्होंने तमाम जो बीमार कैदी हैं उनके हवाले से ये लिखा कि 58 जेलों में जो रिपोर्ट आई है अभी तक 90 कैदी जो है इलाज के फुकदान की वजह से जेल में ही मर गए हैं,
तो इस हवाले से जो 10,000 कैदी हैं उन्हें भी वैसी सहूलत दी जाए। और ये फिगर्स जो उन्होंने दिए हैं ये उन्होंने सिंध की जेलों के दिए हैं या पूरे पाकिस्तान के दिए हैं? ये उन्होंने जो उनका अदादो शुमार है उन्होंने तकरीबन 58 जेलें जो हैं उनका जिक्र किया है और 98 जेलों का जिक्र किया और 10,000 कैदियों का जिक्र किया। इसमें कहीं पे भी ये जिक्र नहीं किया गया कि वो सिंध के हैं या पाकिस्तान के हैं, लेकिन मेरा अपना ख्याल है ये पूरे पाकिस्तान से जो है ये इतने कैदी जो है 10,000 के करीब कैदी जो है वो बीमार बताए गए और 90 कैदी जिनकी उन्होंने बताया कि 90 का। जी बहुत बहुत शुक्रिया राजा इमरान, आपका बड़ी डिटेल के साथ आपने हमें आगाह किया। रमशा अब एक प्रेसिडेंट बन चुका है, एक फैसला आ चुका है और ये एक नजीर के तौर के ऊपर अदालतों के अंदर भी पेश किया जा सकता है। क्या आप समझती हैं कि अदालतों का दरवाजा खटखटाए बगैर सदर मुमलिकत को नॉक करना मुनासिब है या इस हवाले से अप्रोप्रिएट फोरम अदालतें हैं, अदालतों से रजू किया जाना चाहिए इंडिविजुअली या फिर आप बल्क के अंदर आप तमाम तर कैदियों के हवाले से एक इकट्ठी दरखास्त भी दे सकती हैं, कानून क्या कहता है? देखिए ये हमारे मुल्क के अंदर ऑर्गन्स हैं डिफरेंट, तीन ऑर्गन्स हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। अब एक रोल जुडिशरी के पास ऑलरेडी है, अलॉटेड है उनका रोल कि वो उनके पास एक स्टैट्यूट है पीपीसी फॉलो करते हैं पाकिस्तान पीनल कोड, उसके अंदर सारी सजाएं, उनकी रिलीफ सब कुछ लिखा हुआ है। अगर गवर्नमेंट ने यही करना है कि प्रेसिडेंट से रिलीफ लेके उन लोगों ने पनिशमेंट्स ख़त्म कर देनी है लोगों की, तो फिर जुडिशरी को बंद करके घर बिठा दें, बंद कर दें जुडिशरी का ऑर्गन। एक ऑर्गन को आप फंक्शन ही नहीं करने दे रहे, आप उनके रोल के साथ क्लैश कर रहे हैं। और दूसरी लेकिन ये तो एक दरखास्त है ना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को, तो जो रिलीफ मिला है वो अदालतों से मिला, फिर उसके बाद ईसीएल से नाम निकाला गया और हुकूमत ने एतराज नहीं किया अदालत के रूबरू, हुकूमत ने कहा कि हमें कोई एतराज नहीं है अगर नवाज शरीफ बैरून मुल्क इलाज के लिए जाना चाहते हैं। अब देखिए नवाज शरीफ से भी तो उन्होंने एक एफिडेविट लिया है, उन्होंने एक स्टैम्प पेपर साइन करवाया जिस पर 7 अरब रुपए मांगे, 50 रुपए के स्टैम्प पेपर के ऊपर बाहर जाने दिया, पैसों को पार्ट अगर रखा जाए, लेकिन उनसे एक अश्योरेंस ली है कि दे विल कम बैक, इफ दे डोंट कम बैक वो मुजरिम होंगे कोर्ट के। तो यहाँ पर जेल के अंदर आप लोगों को ट्रीटमेंट्स दे, आप यहाँ पे मेडिकल स्टाफ अच्छा अपॉइंट करें, आप मेडिकल फैसिलिटीज दें उनको, जेल में किसी को बीमार नहीं होना चाहिए असूलन, तो आप उनको वहां पर इफ यू आर ट्रीटिंग। लेकिन आप ये भी तो देखिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए 24/7 डॉक्टर्स मौजूद थे, डॉक्टर नहीं मुतअद्दिद डॉक्टर्स मौजूद थे, एम्बुलेंस मौजूद थी, हर वक्त उन्हें हस्पताल मुंतकिल करने की सहूलत मैसर थी, इसके बावजूद वो बैरून मुल्क चले गए, अदालत ने माना उनका इस राइट को और हुकूमत ने एतराज नहीं किया। तो फिर अगर नवाज शरीफ के लिए ये कानून हो सकता है तो एक आम कैदी के लिए, एक गरीब आदमी के लिए ये कानून क्यों नहीं हो सकता? देखिए इमरान खान यही कहते रहे कि मैं गरीबों को और अमीरों को इक्वल राइट्स देना चाहता हूँ, तो वो आई थिंक वो जिद में आके ये काम कर रहे हैं कि एक को अपने अमीर बंदे को भेज दिया तो फिर गरीबों को भी रिलीफ दो। आई बिलीव कि दैट्स अ पॉइंट, दैट्स अ पॉइंट, आई थिंक वो यही करने की कोशिश कर रहे हैं, दे आर ट्राइंग टू शो, मगर उनका तरीका गलत है। वो इस प्रोसेस के अंदर वो जुडिशरी से लड़ रहे हैं और जुडिशरी से लड़ेंगे तो फिर ऑब्वियसली फिर तो क्या इस हवाले से कोई लेजिस्लेशन आनी चाहिए या फिर ये प्रोगेटिव है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का या फिर ये मामला अदालतों के थ्रू हल होना चाहिए? को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर ग्रांट किया गया बट इन सर्टन सर्कमस्टांसेस कि वो पार्डन कर सकते हैं, इट्स नॉट लाइक कि वो हर बंदे को पार्डन कर सकते हैं। तो जेल के अंदर लोगों को इस तरह से करना, अब देखिए कोर्ट ने पनिशमेंट दिए लॉ के थ्रू दिए, या तो फिर आप लॉ चेंज करें टोटली, इसका तो पॉसिबल नहीं हो सकता। आई थिंक ये बहुत गलत इन्होंने एक स्टेप लिया है और ये हम मुझे तो यही लग रहा है कि दे आर गोइंग इनटू अ बैटल विद द कोर्ट्स। ये आपको महसूस हो रहा है और बहुत से वुकला साहिबान, सीनियर वुकला इस हवाले से कानूनदान जो है वो पेशीन गोई आपकी तरह कर चुके हैं कि यकीनन इस हवाले से एक कदम उठा लिया गया है और ये जंग अल्लाह करे ना हो, और अगर ये जंग होती है तो यकीनन अदारों की तबाही होगी। और इमरान खान साहब, अगर आप या आपकी पार्टी इस हवाले से कोई रिलीफ देना चाहती है तो फिर कदम उठाइए। मेरा नुकता नज़र ये है कि अगर पाकिस्तान के किसी अमीर आदमी को ऐसा रिलीफ मिल सकता है तो पाकिस्तान के गरीब आदमी को भी रिलीफ मिलना चाहिए। और जैसे कि ने कहा कि अगर आप वाकईतन रिलीफ देना चाहते हैं तो फिर कानून साजी कीजिए, अस्पतालों के डॉक्टर्स को जो है वो मजीद उनकी एजुकेशन को बढ़ाइए, उनको स्पेशलाइजेशन करवाइए और अस्पतालों को अपग्रेड कीजिए ताकि लोगों का जेलों के अंदर इलाज हो सके, ना कि उन्हें बैरून मुल्क बाहर भेजा जाए। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक साबिक वजीर रेलवे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक के साथ है। रुकन कौमी असेंबली आज काफी ज्यादा बरहम नजर आए जब उन्हें अदालत के रूबरू
रूबरू पेश किया गया। उन्होंने कहा कि मुझे मीडिया के साथ बात नहीं करने दी जाती, जिस वक्त मैं बात करने की कोशिश करता हूं तो हुटर वाली गाड़ियां जो है वो मुसलसल हुटर बजाती हैं जिससे कान पड़ी आवाज सुनाई नहीं देती। मेरे वुकला से मैंने मशावरत करनी होती है तो मेरे वुकला को धक्के दिए गए हैं, मेरा इस्तेहकाक मजरूह किया गया, मुझे गाड़ी के अंदर कई जो मिनट है वो बंद रखा गया, मुझे हफ्से भेजा में रखा गया। मजीद क्या कहना था जान लेते हैं नईम अख्तर से। जी नईम अख्तर, आज क्या रहा ख्वाजा साद रफीक की पेशी के दौरान माहौल क्या था, अदालत ने क्या आज फैसला सुनाया? जी बिल्कुल, इंतजाब अदालत ने ख्वाजा बरादरान के खिलाफ पैराग्राम हाउसिंग रेफरेंस में वादा मांग हुआ कहकर अमीन भट्ट का बयान रिकॉर्ड करने वाले जुडिशियल मजिस्ट्रेट जुल्फकार अली को तलब कर लिया। समाज के दौरान ख्वाजा साद रफीक ने अदालत में शिकायत की कि इन्हें 22 मिनट तक अदालत के बाहर रखा गया, हफ्ते भेजा में बल्कि रखा गया, अदालत में पेश नहीं किया गया, अदालती इकराम को नजरअंदाज करके मेगाफोन इस्तेमाल किया और साथियों को भी धक्के दिए गए, जबकि मुझे भी 22 मिनट तक हफ्ते भेजा में रखा गया। जी मैंने कौमी असम्बली के इजलास में जाना था, तहाँ मुझे यहाँ पर जलील किया जा रहा है, जिस पर अदालत ने फौरी तौर पर अपना ख्वाजा साद रफीक की दरख्वास्त पर। जी बहुत बहुत शुक्रिया नईम अख्तर आपका। अदालत ने ख्वाजा साद रफीक को इस्लामाबाद कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत की इजाजत दे दी है, जबकि हेबियस के हवाले से, हफ्से भेजा के हवाले से अदालत ने कोई हुक्म नहीं सुनाया। रिमशा, मेरे जैसा कानून का तालिबे इल्म तो ये समझता है, आप कानूनदान है, प्रैक्टिस करती हैं, आप हमें समझाइए कि क्या ये हेबियस बनती है? गाड़ी के अंदर उन्हें बंद रखा गया, हालांकि उस वक्त उन्हें अदालत के रूबरू पेश किया जाना चाहिए था। 22 मिनट हो, 22 साल हो, हेबियस तो हेबियस है, हफ्से भेजा तो है, जुर्म तो बनता है। इस हवाले से क्या वो अदालत से रुजू करें, किसी पुलिस स्टेशन के अंदर दरख्वास्त दें, या फिर ये मामला कौमी असम्बली के अंदर इस्तेहकाक के जरिए ही आएगा? देखिए, किसी को इस तरह से ह्यूमिलिएट करना और उनकी जो इंडिपेंडेंस है उसके, उनके राइट्स को इन्फ्रिंज करना, ये तो कहीं पे भी एक्सेप्टेबल नहीं है। कन्फाइंड तो वो पहले ही हैं। जी कन्फाइंड हैं, मगर वो अभी अंडर ट्रायल प्रिजनर हैं, वो अभी कॉन्विक्ट नहीं हैं, तो उनके उनके ऊपर इल्जामात अभी जब पूरे हो जाएंगे उनके सब कुछ, तो फिर उनको कॉन्विक्ट का हम लोग करेंगे। जेल मैनुअल के अंदर भी कहीं पर इस तरह नहीं है कि आप उनको बंद करके रखें या उनको उनके लॉयर से, अटॉर्नी से ना मिलने दें, राइट टू अटॉर्नी। मेरा ख्याल है कि ये ज्यादा बड़ा जुर्म है कि आप उनके अटॉर्नी के साथ उन्हें नहीं मिलने दें। आप अटॉर्नी के साथ नहीं मिलने देंगे, ये उनके ह्यूमन राइट्स इंफ्रिंज हो रहे हैं, और फिर उनके वकला को, उनके अटॉर्नीज को धक्के दिए गए। आर्टिकल 9 है UDHR का, और वो कहता है कि नो वन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ देयर लिबर्टी। अब लिबर्टी के अंदर प्रिजनर्स भी आते हैं कि उनकी भी लिबर्टी को आप इस तरह से इन्फ्रिंज नहीं कर सकते। ये तो बड़ा अहम आपने पॉइंट उठाया है, ये समझाइए कि एक प्रिजनर की लिबर्टी क्या होगी, किस तरह उसकी आजादी को हम कंसीडर करेंगे, कौन से मेजर्स होंगे जो लिए जाएं तो उनकी आजादी तसव्वुर की जाएगी, क्योंकि वो तो पहले ही कन्फाइन है। देखिए, आप एक प्रिजनर को जब आप लेके जेल में जाते हैं, जेल में उसके साथ आप इन्वेस्टिगेशन करते हैं, आप एक सर्टेन लिमिट से ज्यादा इन्वेस्टिगेशन उसके साथ नहीं कर सकते, या उसको टॉर्चर करते हैं, देन देयर इज आल्सो अ सेट बार कि आप उससे ज्यादा नहीं कर सकते। सेकेंडली, हर बंदे को राइट टू अटॉर्नी है कि वो अपने वकील से बात करे, चाहे वो जेल में करे, चाहे वो बाहर करे, बाहर जब कोर्ट्स वगैरह में जाए, अटॉर्नी के साथ आप नहीं रोक सकते उनको मिलने से। और यहाँ पे रोका गया है तो ऑब्वियसली एक उनके राइट इन्फ्रिंज हुए हैं, तो अगर उन्होंने अपने राइट्स के लिए खड़े होना है या समथिंग लाइक दैट, तो उनको कोर्ट में जाना पड़ेगा, कोर्ट के सामने वो अपने एक पिटिशन डालें और कोर्ट को कहें कि मेरे साथ नाइंसाफी हुई है। और ये गलत है कि मतलब अब तो मोरालिटी पर आ गए कि ठीक है, एक बंदे ने कुछ किया है, बट ही स्टिल इन अंडर ट्रायल प्रिजनर, वो भी कॉन्विक्ट नहीं है, डिसीजन कोई नहीं आया, आप उसके साथ इतना इल ट्रीटमेंट नहीं कर सकते, एंड आई बिलीव कि जो उनके साथ हुआ दैट इज वेरी रॉन्ग। और अगर रिमशा ये मामला कौमी असेंबली के अंदर चला जाता है, तहरीक इस्तेहकाक ली जाती है, प्रिविलेज मोशन जिसे हम कहते हैं वो लेके आते हैं ख्वाजा साद रफीक, तो क्या आप समझती हैं कि वो मुतबादिल हो सकेगा इस सारे अमल का? देखिए, असेंबली ने तो कुछ करना नहीं है, वो लोग तो बस देयर ऑल अगेंस्ट। इस्तेहकाक कमेटी होती है ऐवान के अंदर, तो शायद ये मामला ना आए। नोबडी इज फेवरिंग हिम एट द मोमेंट, द ओनली वे ही कैन गेट सम रिलीफ इज थ्रू कोर्ट्स राइट नाउ, क्योंकि कोर्ट्स एक ऐसा अदारा है जो बायस नहीं होगा एट दिस पॉइंट।
अदालतें इस हवाले से यकीनन नोटिस लेंगी और हम ये समझते हैं कि अदालतों को नोटिस लेना भी चाहिए, क्योंकि किसी भी मुल्ज़िम के पास ये राइट है उसका यूएन चार्टर के तहत भी और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत भी कि वो अपने वकील से बात कर सकता है किसी वक्त भी, हत्ता कि वो जेल के अंदर हो तब भी वो अपने वकील को कॉल कर सकता है, और रियासत इस बात की पाबंद है कि वकील और मुल्ज़िम की मुलाकात का बंदोबस्त करे। बसूरत दीगर हम ये कहेंगे कि ये फेयर ट्रायल के जिम्मे के अंदर नहीं आती, क्योंकि यह बात कानून बड़े क्लियरली ऑब्जर्व कर चुका है और इस हवाले से मुतअद्दिद फैसले भी सुनाए जा चुके हैं। वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो रहबर कमेटी के मुल्कगीर एहतजाज की बात करेंगे, किस जानिब जा रहा है यह धरना और क्या रंग दिखाएगी यह सारी सूरत हाल। वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले आपको बताया था कि जेयूआई के धरने की बात करेंगे। जेयूआई का धरना डिफ्यूज हो चुका है, सड़कें खोल दी गई हैं और अब उस एहतजाज को शहरों के अंदर लाने की बात की जा रही है। हमारे साथ इस वक्त रहबर कमेटी के रुकन अलामा शफीक पसूरी मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं, उनसे जान लेते हैं कि अगला लाहे अमल क्या है और किस हद तक वो समझते हैं कि शहरों के अंदर एहतजाज मौसर साबित हो सकेगा। शफीक पसूरी साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू साहब, शुक्रिया। साहब, कल से आपने ऐलान कर दिया है कि आप लोग शहरों के अंदर एहतजाज करेंगे, क्या ये धरना पॉलिसी के बाद नाकाबंदी पॉलिसी भी नाकाम हो चुकी है जो आप शहरों के अंदर एहतजाज को ले आए हैं? राय साहब, पहली बात तो शुक्रिया इस तरफ तवज्जो करने का। असल में जो था वो शहराएं बंद करने का मनसूबा था, अगर जो है वो मुअसर था, लेकिन मुसलसल शिकायत आ रही थी कि उससे आम पब्लिक जो है वो भी मुतासर हो रहे हैं। तो इससे तो आप लोग पहले भी आगाह थे? नहीं, पहले ये था ना कि शहरों से बाहर हम कर रहे थे और कोशिश यही थी कि आम लोगों को जाने दिया जाए, लेकिन बाद जगह पे होता है ना कि आपको पता है कि कारकुन जो है वो, तो बहरहाल ये है कि उसकी पेश नजर हमने उसको खत्म करके, और दूसरा ये था कि बाद जमातों की तरफ से धरने वगैरह और ये शहराएं बंद करने पर तहफात मौजूद थे, तो फिर ये तय हुआ कि ऐसा लाहे अमल इख्तियार किया जाए जिसमें तमाम अपोजिशन पार्टियां जो हैं वो शिरकत कर सकें। चुनाचे ये फैसला हुआ कि सुबाई हेडक्वार्टर और जो जिली हेडक्वार्टर है उनमें एहतजाज किया जाए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हर जुमे को हर जगह पे होगा, बल्कि जो सुबाई के आते हैं तमाम पार्टियों के जो जिम्मेदारान हैं सुबाई, वो बैठ के लाहे अमल तय करेंगे कि किस दिन को किस तारीख को किन जगहों पर एहतजाज होगा। तो इससे अगर ये कहा जाए कि ऑपोजिशन ये कहती है कि ऑपोजिशन के गुब्बारे से, रहबर कमेटी के गुब्बारे से हवा निकल गई है, तो किस हद तक दुरुस्त है ये बात? ये बिल्कुल गलत बात है। रहबर कमेटी से या ऑपोजिशन का मौकफ हमेशा एक रहा है, उसके अंदाज पर या उसके रूप अमल लाने पर इख्तलाफ राय जरूर है, लेकिन इत्तेफाक है, आज भी इत्तेफाक है। और जहां तक बात है इसकी, मतलब जो मार्च हुआ था आजादी मार्च, उसके जो समरात है वो आने वाले दिनों में आप देखेंगे, उस सिलसिले में हम बिल्कुल मुतमईन हैं, उसके असरात पड़े हैं और असरात रूनमा होंगे। लेकिन जहां तक बात है एहतजाज की, तो एक नई जहत हमने दी है कि ऐसा एहतजाज किया जाए जिससे पब्लिक या पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान ना पहुंचे। तो फिर मान लीजिए ना इमरान खान की बात, इमरान खान ने बड़ा सीना ठोक के कहा कि मैं धरना स्पेशलिस्ट हूं, आप लोग तो एक महीना धरना दे देते तो आपकी सारी बातें मान लेता, 10 दिन 15 दिन के अंदर अंदर आप लोग बिल्कुल फ्लैट हो गए। इमरान खान साहब माने या ना माने, जिन्होंने माननी है या जो असर अंदाज है उन तक मैसेज पहुंच चुका है। और किसी मेजर प्लेयर की बात कर रहे हैं आप, किसी का नाम लेने से कतरा रहे हैं आप, झिझक रहे हैं? नहीं, वो सारी दुनिया को पता है कि अपना कौन मौसर है। और जहां तक इमरान खान साहब की बात है, इमरान खान साहब ने जो मानसेरा में तकरीर की है उससे साफ जाहिर होता है कि उन पे भी असरात मरतब हुए हैं इसके, और आप देख रहे हैं कि जिस तरह की खुद हुकूमती पार्टियों और इत्तेहाद के दरमियान में मुख्तलिफ किस्म की बातें शुरू हो गई हैं, इख्तलाफ राय शुरू हो गया है, वो भी उसी के असरात है। और जहां तक बात उन्होंने की है धरना स्पेशलिस्ट होने की, तो वाकई जिस तरह का उन्होंने धरना दिया था उस तरह का धरना हम नहीं दे सकते। हमारे धरने में तहजीब थी, तमद्दुन था, किसी को तकलीफ नहीं दी, कराची से लेकर इस्लामाबाद तक पहुंचे हैं, रास्ते ब्लॉक नहीं हमने किए, हमने एम्बुलेंस नहीं रोकी, हमने मेट्रो बसों पर हमले नहीं किए, हमने ना पब्लिक को नुकसान पहुंचाया ना पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया। इसी तरह इस्लामाबाद में बैठे हैं तो इस्लामाबाद में भी कोई रुकावट नहीं थी, रास्ते खुले थे,
किसी किस्म की लोगों को तकलीफ है। आपकी सारी बातों को मैं दुरुस्त मान लेता हूं, लेकिन आपका सपोर्टर और ऑपोजिशन में जो लोग बैठे हुए हैं उनका सपोर्टर ये जानना चाहता है कि आखिर मेजर प्लेयर ने आपको क्या यकीन दहानी करवाई है कि आप धरने से शहरों के बाहर आ गए, शहरों के बाहर नाकाबंदी के बाद आप हफ्ते में एक दिन एहतजाज के ऊपर आ गए। ऐसी कौन सी मेजर प्लेयर ने आपको यकीन दहानी करवा दी है? कोई ऐसी यकीन दहानी नहीं है कि जिसकी वजह से बगैर यकीन दहानी के ये सब कुछ माइंड अप कर दिया। राय साहब माइंड अप नहीं किया, हमने जो है मुख्तलिफ मराहिल इख्तियार किए हैं। अगर हमें यकीन दहानी होगी होती तो हम तो फिर ना सड़कें ब्लॉक करने की तरफ आते हैं, ना मजारे करने के ऊपर आते। ये मजारे ये जलसे जुलूस जो है हम तो राय आमा को हमवार कर रहे हैं। मजूर साहब मैं अब दुआ करता हूं अल्लाह ताला से कि आपकी नेक ख्वाहिशात इस मुल्क के हवाले से, सियासत के हवाले से पूरी हों, लेकिन फर्ज कीजिए ये हफ्ते में एक दिन, अकलौता एक दिन का एहतजाज भी आपका कामयाब नहीं हो सका तो फिर क्या घरों के अंदर बैठकर एहतजाज करेंगे? आपके मुतालबात कहां जाएंगे? सूरत हाल किस करवट बैठेगी? देखिए पहली बात तो ये कि एक दिन नहीं, ये सुबाई जो अपना जिम्मेदारान है वो तय करेंगे कब कब करना है, किस किस जगह करना है, एक बात। दूसरी ये कि मुख्तलिफ मराहिल हैं, मुख्तलिफ अंदाज हैं। पहले आजादी मार्च हुआ है इस्लामाबाद, कराची से इस्लामाबाद तक, फिर इस्लामाबाद के अंदर बैठे वो भी मार्च की एक शक्ल थी, फिर रोड ब्लॉक हुए, अब जलसों के ऊपर आए हैं। और अगर एक तारीख तय हुई है लेबर कमेटी के अंदर, एक बात तय हुई है कि देख लेते हैं। शफीक पसूरी साहब के साथ हमारा राबता मुनकता हो चुका है, हम कोशिश करेंगे कि उनके साथ दोबारा राबता हो जाए ताकि बहुत सारी बातें जो तशनगी उनके अंदर रहती है वो पूरी हो सके। रिमशाह एहतजाज जो है वो डिफ्यूज होता जा रहा है, अब एहतजाज जो है वो शहरों के अंदर आ गया है, हफ्ते में एक दिन एहतजाज होगा। आप क्या समझती हैं बतौर एक स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, क्या आप समझती हैं कि मौलाना फजल रहमान के मुतालबात मान लिए जाएंगे और इमरान खान को यकदम कुछ हो जाएगा और वो अपना इस्तीफा लेकर मौलाना फजल रहमान के हाथ पर रख देंगे? देखिए कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कोई जलसा करे, जुलूस करे और आपसे रिक्वेस्ट करे कि आप अपना एक उदा है वो आप हमें दे दें, आप छोड़ दें उसको। ऐसे रिक्वेस्ट यहाँ पर तो ऑर्डर भी किए गए हैं मौलाना फजल रहमान की जानिब से, लेकिन ऑर्डर भी नहीं माने गए। देखिए मौलाना साहब अब जलसे जुलूसों से उठ रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर रोकना चाहूंगा एक मरतबा फिर। अलामा शफीक पसरूरी हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद है, रहबर कमेटी के रुकन है। जी पसरूरी साहब, एक और आपकी वीडियो जो है वो मंजर आम के ऊपर आई है, ये रहबर कमेटी का इजलास है और बड़ी पर्सनल गुफ्तगु कर रहे हैं आप इमरान खान के बारे में। ये गुफ्तगु हमने सुन तो ली है और मैं समझता हूँ कि ये शायद टेलीविजन के ऊपर दिखाने के काबिल नहीं है, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप इस हवाले से? राय साहब पहली बात तो ये कि ये इजलास के दौरान की नहीं है, इजलास से पहले बात हो रही थी और इसमें बात चल रही थी जादू और तोहम परस्ती के हवाले से। तो उसमें ये था कि बाद जगह एक जगह पे जो है जादुओं की टीम जादूगरों की बैठी हुई, वो जादू कर रही थी, दूसरी तरफ उलमा जो है वो जादू का तोड़ कर रहे थे। तो उस पर कह के लग रहे थे कि अगर मुल्क भी इस तोहम परस्ती, लेकिन आपने लुक में बहुत बारीक बारीक दिए। नहीं मेरी अगर सुन लेना, तो उस पर बात हुई तो कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है कि इतनी बड़ी सतह पे बैठे हुए लोग तो हम प्रस्त हों। तो किसी ने कहा जी कि ये जो शादी हुई थी इमरान खान साहब की, वो उसके पस मंजर में भी एक लॉजिक थी रूहानियात के अमल के हवाले से, वरना कोई अपना हवस या किसी और मुफाद के लिए नहीं, इसलिए थी कि इस शादी, इस घर में शादी की वजह से हालात मुल्क के भी बेहतर होंगे और वजारत उस्मा भी मिल जाएगी, ये बात आम है। तो उस पे अपना फिर कहकर बुलंद हुआ कि इतनी छोटी छोटी बातें ऐसी तो हम परस्ती जो है इतनी बड़ी सतह पे, तो उसमें फिर ये बात हुई थी कि ये हकीकत है, इस तरह की बातें आ चुकी हैं, रिकॉर्ड पर हैं और बकायदा इस शादी से पहले जो है इस हवाले से बातें होती रही हैं, उसके बाद शादी हुई थी। उसमें किसी के ये जो कहा जा रहा है खातून के बारे में बिल्कुल कोई बात नहीं की गई, बिल्कुल कोई बात। ये बात जरूर हुई है कि एक बड़े और जिम्मेदार अहदे पर बैठा हुआ आदमी अगर इतना तो हम परस्त है तो फिर अपना ये तरक्की और तरक्की याफ्ता जहन जो है उनका तो अल्लाह ही हाफज है। और ये बात सुने, खुशगपियां मजलिस के अंदर हुई हैं, उनको रिकॉर्ड करना और उसको, अरे आपकी खुशगपियां हैं लेकिन आपकी खुशगपियां किसी की जान ले लेंगी जिस किस्म की आपने गुफ्तगू की है। एनीवेज हम आते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ, अपने टॉपिक की तरफ। आपका प्लान ए सियासी पंडितों के नजदीक नाकाम हो चुका, आपका बी प्लान वो जो है रिफ्यूज कर दिया गया, प्लान सी के ऊपर आप चले गए हैं। फर्ज कीजिए एक लम्हे के लिए प्लान सी भी नाकाम होता है तो कोई डी प्लान आपके पास, ई प्लान, एफ प्लान,
इवन जेड प्लान तक कोई चीज मौजूद है? और नहीं देखिए, मैं ये कह रहा था कि एक डेढ़ दो महीने तक इंतजार होगा, उसके बाद फिर एक नया लाही अमल इख्तियार किया जाएगा एहतजाज के हवाले से, और तमाम मुश्तरका पार्टियां जो मुश्तरका तौर पर करेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया शफीक पसूर साहब। रिमशा, व्हाट्स योर ओपिनियन, व्हाट्स योर टेक ऑन इट? देखिए, हमारी स्टेट की ड्यूटी है कि अपने सिटीजंस को प्रोटेक्ट करें। अगर ये एक दिन भी एहतजाज करते हैं और ये किसी का राइट ऑफ वे रोकते हैं या वायलेंस की तरफ आते हैं, उससे तो वापस आ रहे हैं ये लोग। अब यही कह रहे हैं, एक एक दिन भी अगर ये धरना करते हैं या एक दिन भी ये लोग कुछ ना कुछ एहतजाज करते हैं, उससे लोग तो मुतासर होते हैं, इनडायरेक्टली नहीं सही, डायरेक्टली सही, किसी तरीके से भी लोग अफेक्ट होते हैं। आप रोड पे खड़े हो जाएं, कहीं खड़े हो जाएं, ट्रैफिक जैम हो जाता है, बिजनेस रुक जाते हैं, बच्चे फंस जाते हैं, स्कूल से नहीं घर आ सकते, बहुत इश्यूज हो जाते हैं। ये तो फिर लॉ एंड ऑर्डर मुल्क का स्टॉप करने की कोशिश करते हैं। आपकी बातें बड़ी खूबसूरत हैं, बड़ी दुरुस्त आपकी बातें हैं कि वाकईतन आप एक दिन एहतजाज करते हैं तो उससे सैकड़ों बल्कि हजारों लोग मुतासर होते हैं, लेकिन ये तमाम तर बातें हमारे अपोजिशन के लोगों को याद नहीं रहती। लेकिन जैसे ही आप हुकूमत के अंदर जाते हैं, आपको ये तमाम तर इखलाकियात, तमाम तर रवायात, तमाम तर नींद जो है याद आ जाते हैं। क्या ही बेहतर हो कि जब आप ऑपोजिशन के अंदर हो तब भी आपको यह बात याद रहे कि एहतजाज करने का एक तरीका कार मुतय्यन है, उस तरीके से आप हटेंगे तो आप मेरी आजादी को सल्ब कर रहे हैं, एक आम आदमी की आजादी को सल्ब कर रहे हैं, वो चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, जमीयत उलमा इस्लाम हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या कोई भी सियासी जमात हो, जब वो एहतजाज सड़कों के ऊपर करेगी तो आम आदमी के हकूक को वायलेट करेगी। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी का ताल्लुक इस्लामाबाद हाईकोर्ट से है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने आज अपने केस के हवाले से तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। उस फैसले के अंदर कहा गया है कि कम सिंह बच्चों से ज्यादती के केस कम अज कम एएसपी लेवल का ऑफिसर सुनेगा। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर अलादाद सदीकी मौजूद है, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी अलादाद जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बच्चों से ज्यादती के बढ़ते वाकयात पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला सामने आया है। किसी भी ज्यादती केस की तफ्तीश एएसपी से कम रैंक का अफसर नहीं करेगा, ये अदालत ने आज जो फैसला जारी किया है इसमें करार दिया है। चीफ जस्टिस आतर मिनल्ला ने तहरीरी फैसला ये जारी किया है और ज्यादती के वाकयात के सदेबाब के लिए अदालत ने खसूसी हदायत भी जारी कर दी है मुतलका इदारों को। आई जी और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को खसूसी रायमल तैयार करने की भी अदालत की तरफ से आज के इस तहरीरी और तफसीली फैसले में। बहुत बहुत शुक्रिया अलादा सिद्दीकी आपका, आपने हमें आगाह किया। रिमशा, इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला है, इस्लामाबाद हाईकोर्ट की एक डोमेन है जो इस्लामाबाद तक ही मोहित है, क्या इस फैसले को पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, केपीके, आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है, और क्या इस फैसले का जो मतन है, जो इस फैसले की फाइंडिंग्स हैं, वो बाइंडिंग है? देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक एपिलेट कोर्ट है और वो फेडरल कोर्ट है, तो अगर वहां पर कोई प्रेसिडेंट सेट होता है तो वो डेफिनेटली दूसरी कोर्ट्स फॉलो कर सकती हैं ऑल अराउंड द कंट्री। फॉलो करना और चीज है और बाइंडिंग होना और चीज है, मैं ये डिफरेंस आपसे जानना चाह रहा हूं। इट इज बाइंडिंग एंड दे कैन फॉलो इट एज वेल, बट ये नहीं कि एक प्रेसिडेंट उन्होंने सेट कर दिया तो वो मतलब कि अपनी मर्जी से उसको इम्प्लीमेंट करें, उनका दिल करेगा तो कोर्ट्स का वो इम्प्लीमेंट कर सकती हैं जब ऐसे सामने आएंगे केसेस। लेकिन ये बाइंडिंग नहीं है रियासत के लिए? बाइंडिंग है, लेकिन नहीं, फर्ज कीजिए कि पंजाब गवर्नमेंट है, क्या वो पाबंद है कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के इस फैसले पर अमल दरामद करे विद द प्रोविंस ऑफ पंजाब? जी देखिए, हाईकोर्ट लेवल तक दे आर बाउंड टू फॉलो वट एवर हैपन्स इन इस्लामाबाद हाईकोर्ट, मगर सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो इसको ओवररूल कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट इज नॉट एग्री कि सुप्रीम कोर्ट इसे ओवररूल कर सकती है। मैं शायद अपना सवाल प्रॉपर अंदाज में आपके सामने नहीं रख पा रहा। मेरा सवाल यह है कि यह फैसला है इस्लामाबाद हाईकोर्ट का, इस्लामाबाद हाईकोर्ट के फैसले के बाद क्या पंजाब के अंदर या सिंध के अंदर भी कम सिंध बच्चों के साथ ज्यादती की केस एएसपी लेवल का अफसर ही सुनेगा या पुराने रूटीन में होगा और ये सिर्फ इस्लामाबाद पुलिस के लिए है ऑर्डर्स? अगर ये ऑर्डर स्पेसिफिकली मेंशन वहां किए गए कि इस्लामाबाद पुलिस के लिए हैं तो फिर सिर्फ वो सिर्फ इस्लामाबाद के अंदर ही फॉलो होगा, मगर अगर उन्होंने कहा है कि एएसपी लेवल पर माइनर चाइल्ड के साथ कोई ज्यादती होती है, कुछ होता है, उनके केसेस एएसपी लेवल पर सुने जाएंगे, तो वो फिर हमारी बाकी कोर्ट्स में, सिंध में, पंजाब में, हाई कोर्ट तक वो बात मानी जा सकती है, वो उसको फॉलो किया जा सकता है। कवानीन पहले भी मौजूद हैं, वजीर आजम इस हवाले से पोर्टल भी बना चुके हैं, वजीर आजम ने इस हवाले से बड़ा लंबा चौड़ा भाषण भी दिया था, लेकिन
बच्चों के साथ ज्यादतियों का सिलसिला नहीं रुक सका। कवानीन के ऊपर अमल दरामद होना चाहिए, यकीनन होना चाहिए। सीनियर अफसरान को तहकीकात करनी चाहिए ताकि प्रॉपर अंदाज के अंदर मालूम हो सके कि मामला कहां पर है। लेकिन यहां पर एक और इशू जिसे फौरी तौर के ऊपर एड्रेस करने की जरूरत है वो ये है कि इन तहकीकात के अंदर एक माहिर नफ्सियात का शामिल होना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि यह मालूम किया जा सके कि ऐसी कौन सी वबा आ गई है, ऐसा कौन सा पानी पाकिस्तान के लोगों ने पी लिया है कि उनके नजदीक सिर्फ बच्चों के साथ ज्यादती करना ही फर्ज अवलीन बन चुका है। और मैं ये समझता हूं कि ये रियासत की जिम्मेदारी है, ये मुआशरे की जिम्मेदारी है, ये एनजीओ की जिम्मेदारी है, ये मजहबी जमातों और सियासी जमातों की जिम्मेदारी है, चाहे वो ऐवान के अंदर हैं या नहीं है। लेकिन इस चीज को स्टडी करें और देखें कि आखिर ऐसी कौन सी खराबी है, कौन सी वजूहत है जिससे यह वबा बुराई हमारे मुआशरे के अंदर पनपती चली जा रही है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।